तो भाई दुकान रे एमतीकार बिना प्याज रसुण चाट मिल बिलीव। हेलो गाइस फाइनली आम कुआरी भितर आसचु तो देखिए तो माहौल कहीं अच्छी एटा जिनसा मिलला निहंती कमेंट कह यहाँ कौन तो यहाँ को मुझे ट्राए करी बनवाई हालत किसी ना भाई बनइले काम दबनी यहाँ मशीन चालू हो जाए जो डिजाइन खोला ऑटोमेटिकली सेट जीवटा। हाय गाइस जब आपण मैंने भी बिना प्याज रसुण जब चाट खाइबा चाहते दुकान रे निहाती फाइनल तो आलोक भाई चाट तैयार कर तो जो मैंने भी नुआ वीडियो देखुन निहाती गोटे लाइक निहाती गोटे सब्सक्राइब करदेवे। 95% चाट कंप्लीट हो जाए दही आमर रेड चिली आउ टमाटो सॉस और सेव मिचर पकाई जाइए फाइनल चाट रेडी हो जाइए तो निहाती लाइक कर चाट एक नंबर थी आपण मानू जब बिना प्याज रसुण चाट खाइबा चाहते लोकेशन हूँ छोटा सा भाई निहाती गोटे थर रही जय जगन्नाथ।